Bachchan. Subh Rakha is here, and we're going to present three generations of the Bachchan family together in a painting. It's a very beautiful painting by Mr. Saini, Jomne created. A huge round of applause, ladies and gentlemen. Alright, and also presenting special wishes to Mr. Bachchan. Also, there is a legendary Vastu Shastra expert, we all know him, Mr. Bachchan. Also joining in is Mr. Naresh Makwana and Mr. Mukesh. They're going to present a special hamper. Also joining in quickly, Mr. Just because you are my son, you will not become my inheritors. Those that will be my inheritors will be my son. Wow. And he is the true inheritor of his father's son. Thank you very much. उत्तराधिकारी नहीं होंगे जी, आप समझ रहे होंगे।
मेरे बेटे बेटे होने से मेरे उत्तराधिकारी नहीं होंगे, जो मेरे उत्तराधिकारी होंगे वो मेरे बेटे होंगे। क्या बात, इसका उदाहरण जो है ये आदेश जी, क्योंकि ये सही मानों में, क्योंकि ये आदेश के बेटे हैं, उत्तराधिकारी हैं, इसलिए ये उनके बेटे हैं। बहुत बहुत बधाई आपको आदेश। और अब हम इनका किया हुआ जस्ट मोमेंट सर, इनफैक्ट आप सभी को मेरा हार्दिक प्रणाम। And I'd really like to thank everybody who's come here to support me. My godfather, Amitabh Bachchan, and say, "Inka Ashirwad diye bhi kar diye, isse inka bhi kar diye." It's a very emotional moment for me, man. Felt a little bit surreal. And I really wish that my father was here today with us. And yes, sir, Uncle Ka Ashirwad hai, aap sabka blessing hai. My mom's here. I would really like to thank Ideal Blessing Entertainment and everybody associated to my project, Ideal Blessing. Special thanks to you. Yes, I have a very important chat up there. I'm happy to have you. Thank you. Looking at us from the heavens today, and his son has really lived up to his reputation, and I hope in the years to come, Aadesh, he will take his name even further. I'm pretty confident of that. I'm sure that all of you will appreciate the talent that Aadesh has just shown to all of us, not just in his singing. Incidentally, the one that he dedicated to his father, the portrait, that song is also being sung by Aadesh, just in case you were wondering about it. And the words were also written by you, and this is a true love and affection that his son has shown to his father. It's a lovely moment, ladies and gentlemen. I really, as I said, I fall short of words because of the relationship that Aadesh and me shared. And I hope that all of you will lend your support to this young man and make him even more popular than his very dear. I would really like to thank everybody who's here. And I'm sorry for parents, Shukriya, and I just want to thank you for your work. बस आपका आशीर्वाद चाहता हूँ that I can make my mom proud, uncle proud, and my father proud, and सब अपने भाइयों को proud करूँ, and take the country ahead, and represent India in a global platform with Ideal and SM Entertainment, and take the music. Music has no boundaries, what I've learned. You know, we express through our talent and our melodies. That's how we communicate with the world. That's how I've met Ideal SM. My friends who have flown down specially from New York, Penthouse Studios, Dr. Jesse, raise your hands up. All right, let's go. So we have, I really feel happy to be having great people in my life and to take India on a global platform through music and also represent some good songs and good work in India. Okay, thank you so much. Wow, can we have a huge applause? I mean, that's great. This is going to be last. Very special day for me because it's my son Aadesh's launch is being done, and I have to thank a lot of people for this, especially Amitabh, who he's always been with us in our good times, bad times, and I have no words to thank him. He हमारे परिवार के सबसे बड़े सदस्य ही मैं मानती हूँ, और मेरे हस्बैंड आदेश जी भी यही मानते थे. ये हमारे सबसे बड़े दादा हैं हमारी फैमिली के. आई हैव नो वर्ड्स टू थैंक हिम, बट आई वुड लाइक टू थैंक फ्यू पीपल हु हैव बीन एसोसिएटेड इन दिस एल्बम एंड हेल्प्ड आदेश फॉर मेकिंग दिस एल्बम. आर एसएम एंटरटेनमेंट फ्रॉम अमेरिका एंड आइडल एंटरटेनमेंट फ्रॉम कैनेडा. आई वुड लाइक टू थैंक मिस्टर सेफ, मिस्टर माइकल एंड Tracy, and above all, I would like to thank Mr. Bala Venkatesh, everybody for being here with us. It's a special day. Aadesh was there because Aadesh hamesha chahte the, he wanted to see Aadesh on screen, and I'm sure if he's not there, his blessings are always with Aadesh, and he always wanted Aadesh to become an actor. Like Dada, and मैं दादा को कहूँगी आशीर्वाद देके बड़ा दिलों पर.
क्यों हमारे पेट में दांत आते हैं? बहुत बढ़िया कर रहे हो, वही कर रहे हो। बहुत बहुत खुशी की बात है यार, आई एम सो हैप्पी। आदेश जी को कई बार मिला मैं, और आज उनका बेटा, उसका पहला गाना लॉन्च हुआ है और बहुत सुंदर गाना है, खुद भी बहुत सुंदर लग रहा है, आवाज़ बहुत अच्छी है, और बहुत बड़ा मोमेंट है पेरेंट्स के लिए। फादर नहीं है लेकिन आज ज़रूर उनको ब्लेसिंग ऊपर से मिल रही होंगी, एंड आई एम वेरी वेरी हैप्पी, वेरी हैप्पी फॉर। कोई ऐसा वाक्य बताएंगे आदेश जी के साथ का आपका? अपने आदेश जी के साथ ऐसा कुछ नहीं थे, हम लोग की ज़्यादातर पार्टियों में मिलते थे, लेकिन जब भी मिलते थे बड़े प्यार से मिलते थे, और उनका म्यूज़िक मुझे बहुत पसंद रहा है, उन्होंने बहुत कमाल के गाने बनाए हैं, और बेटा भी उनका नाम रोशन करेगा और इसमें कोई शक नहीं है। अभी आपके बेटे के ऊपर बात आती है, आपने अपने बेटे को लॉन्च कर लिया है, क्या है, कौन सी फिल्म है, क्या क्या कहना चाहेंगे? इसने एक फिल्म की है, क्या नाम उसका, TGI द ग्रेटेस्ट इंडियन एस्केप, को एक पायलट की कहानी है, उसमें लीड रोल किया है। अब आगे उसका सिलसिला चल रहा है फिल्म को बेचने का, तो लेट्स होप जल्दी बिकती है तो फिर सामने लाएंगे सबके। पापा से क्या क्या टिप मिलती है आपको, कैसे करना चाहिए, क्या क्या एक्टिंग की? हर चीज़ के बारे में एक्सपीरियंस उनका मेरे काफ़ी काम आता है और काफ़ी यूजफुल है। अपना आइडियल किसको मानते हैं आप? मेरे फादर को, बिल्कुल। आई जस्ट वॉन्ट टू कॉन्ग्रेचुलेट अभी, एंड आई एम ग्लैड, सॉन्ग उनका बहुत अच्छा लग रहा है सुनने में और वीडियो भी बहुत अच्छा था, तो आई होप इट गोज अ लॉन्ग लॉन्ग वे। आई एम श्योर अच्छा लगेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ मुकेश ऋषि, और साल नया आने वाला है, और आपको आने वाले साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इन्जॉय 31st, ऑल द बेस्ट। Nothing. I don't expect. I go day by day. जिंदगी रोज है, रोज उसके मकसद बनने चाहिए, रोज कुछ ना कुछ होता है, तो मेरे लिए 31st भी एक नंबर है, बट जिंदगी चलती रहती है, बट एक ऐसा नंबर है जिसमें लोग इंजॉय करते हैं, खुश होते हैं, नए प्रोग्राम बनाते हैं नए साल के लिए। तो मैं सबको बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूँ, ऑल द वेरी बेस्ट। आज बहुत एक इमोशनल दिन है, क्योंकि आदेश का सपना आज हम साकार होते देख रहे हैं। वो चाहते थे कि उनके बेटे गाएं, डांस करें, एक्टिंग करें, तो आज जो हमने उनका लॉन्च देखा उसे ये सारी इमोशंस आई थिंक फुलफिल हो गई। बहुत टैलेंटेड लड़का है, बहुत मेहनती लड़का है, और बहुत बहुत डेडिकेटेड है, तो आई विश हिम ऑल द वेरी बेस्ट। And I think with everybody's blessing, Amit ji was here, and all the film industry who well wishes for him, Shan hai aur Lalit hai, sab log hai, to sab ki bahut duaye hai is bache ke saath, so I wish Abhi grand success and super success. कहीं ना कहीं आंखें नम हो गई जब ये हिचकी जो हुई कि आदेश जी को याद किया गया कि बिल्कुल ऐसे मौके पे आदेश तो ना होते हुए भी यहाँ पे उनकी प्रेजेंस है, बिकॉज मैं पिछले 15 साल से शायद दोनों बाप और बेटे को साथ में देखती थी, हर बार स्टूडियो में साथ में होते थे। आई थिंक आदेश ने उनको एज अ फ्रेंड ब्रिंग अप किया है, म्यूज़िक सिखाया, गाना सिखाया, एंड आई थिंक संस्कार सबसे इम्पॉर्टेंट है सिखाए, तो बहुत ही आई थिंक होनहार बच्चा है, बहुत ही होनहार कलाकार है, एंड आदेश को ऑफकोर्स हम सब मिस कर रहे हैं आज। ज़्यादा नए साल की शुभकामनाएं देना चाहेंगे? वेल आई विश एवरीबॉडी अ वेरी वेरी हैप्पी हैप्पी न्यू ईयर जी। बहुत ही खुशी की बात है, ये हमारी न्यू जनरेशन है, विजेता और आदेश का बेटा बहुत ही टैलेंटेड है, और आई एम श्योर ही विल गो प्लेसेस, और आप लोग देखेंगे कि कितना अच्छा काम करता है और कितना गिफ्टेड है, तो बहुत ही खुशी का दिन है हम सब के लिए, क्योंकि ये एक नई जनरेशन हमारी, ये 5th जनरेशन है हमारी म्यूज़िक की जो शुरू हो रही है, और बहुत ही देख के अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी हो रही है। हाँ हाँ बिल्कुल, आदेश की विश थी कि उसका लॉन्च देखे, मगर ऐसा नहीं हो सका, मगर आदेश की ब्लेसिंग्स उसके साथ हैं, हम सब की ब्लेसिंग्स उसके साथ हैं, पूरी हमारी जो म्यूजिकल फ्रेटर्निटी है बहुत प्यार करती है, बहुत अच्छा काम करेगा।